काजू बादाम किशमिश। मालिक हम तीनों भाइयों को एक साथ घोटने का क्या प्लान है तुम्हारा? मालिक क्या करना चाह रहे हो सुबह सुबह? मालिक खाओगे गुड्डे तो हो जाओगे जवानी में बुड्ढे, इसलिए हमको पीस के डालना मालिक। इतना काहे को घोट रहे हो मालिक? घोट घोट के क्या कढ़ाई में छेद करोगे क्या मालिक? बस करो, हो गया बहुत, अब बाहर निकालो हमको। मालिक क्या बना रहे हो यार, अब बता भी दो। और इसको क्या बना रहे हो? अच्छा, हलवा बना रहे हो गुड्डे का।